वो दोस्त जिनके साथ होने से हम मशहूर हुआ करते थे। वो यार जिनके साथ वक्त नहीं हमारे जमाने हुआ करते थे। आज गैलरी में कुछ तस्वीरें पड़ी हुई हैं। उन्हें देखता हूँ तो उनके साथ बिताए वो लम्हे याद आते हैं। जो कॉलेज में किए हैं वो सारे कांड याद आते हैं। सच कहूँ एक वक्त के बाद दोस्त बड़े याद आते हैं।